ओल्ड खालसा ढाबा है, यहाँ वेट कर रहे हैं दिनेश की। तो दिनेश को भी कॉल किया था, वो अभी पहुंचा है गुरदासपुर। तो हिमोटो एक्सप्लोरर, हाँ जी हाँ जी, सब आ जाओ, इस साइड आ जाओ। और देखो आप ट्रकों का जाम, ये तकरीबन 10 किलोमीटर लंबा जाम है। बहुत ही खूबसूरत टनल है दोस्तों, वाह यार, देखो क्या लाइट्स है यार, क्या नज़ारा है, ब्यूटीफुल यार। शर्मा वैष्णो ढाबे में हम यहाँ रुके तो चाय पी लेते हैं और इसके साथ कुछ खा लेते हैं। हिडन पिकनिक स्पॉट है ना ये, आपके ही है ना? हाँ ये मेरा ही है। HP 22। हाय गाइस, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू द चैनल वंस अगेन। दोस्तों आज मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। फाइनली यार आज वो दिन आ गया है जब मैं निकल रहा हूँ अपनी लेह लद्दाख राइड 2024 के लिए दोस्तों। तो देखिए टाइम आप सुबह 5:04 हुए हैं और मैं और मेरा पैंथर ऑल सेट है निकलने के लिए। सामान जो है दोस्तों वो मैंने रात को ही अपने बाइक पे माउंट कर दिया था, क्योंकि सुबह टाइम नहीं होता है तो इसमें माउंट करने में थोड़ा टाइम चला जाता है। और पक्षियों की आवाज़ आप सुन रहे हैं तो इसका मतलब है कि सुबह होने वाली है दोस्तों। इस राइड में मेरे साथ 2 राइडर और जा रहे हैं। एक राइडर चंडीगढ़ से है, एक राइडर जो है वो अमृतसर से है। तो 2 राइडर मुझे ज्वाइन करेंगे इस लेह लद्दाख राइड में। और दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने अपनी इस वाली राइड की सीरीज़ का नाम रखा है लद्दाख सफ़रनामा 2024। तो जो लोग ये मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं दोस्तों, एक बार मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना, ताकि आपको मेरे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे। और इस पूरी सीरीज़ को दोस्तों मिस मत करना, क्योंकि बहुत अमेजिंग सीरीज़ होने वाली है। और इस लद्दाख राइड में ना दोस्तों मैं इस बार कुछ ऐसी चीज़ें एक्सप्लोर करूँगा जो मैंने पहले नहीं की हैं। जैसे कि मैं तुरतुक विलेज, थांग विलेज जाऊँगा, मलिंगला पास में जाऊँगा, सियाचिन बेस कैंप तक मैं जाऊँगा। जो हमारा रूट रहने वाला है दोस्तों वो रहेगा, हम लोग हमीरपुर से जाएंगे वाया पठानकोट जम्मू होते हुए। हम लोग आज का जो स्टे है जो हमने सोचा हुआ है वो श्रीनगर है। पैंथर मेरा रेडी है दोस्तों, देखिए आप। रात को ही मैंने सामान माउंट कर दिया था अपने बाइक पे, और ऐसे सामान मैंने माउंट किया हुआ है। 2 सैडल बैग हैं, एक टेल बैग है, टेंट है, स्लीपिंग बैग है और एक टैंक बैग है। राइड स्टार्ट करते हैं। टोटल किलोमीटर हुए हैं 23,307 किलोमीटर्स और टाइम 5:12 हुए हैं। ट्रिप मीटर 0 कर दिया मैंने। चलिए स्टार्ट करते हैं राइड। माता का नाम लेके, जय माता की रक्षा करना, राइड सक्सेसफुल करना माता। ठंडी ठंडी हवा है और धुंध है, तो थैंक गॉड माता ने कृपा करी जो बारिश नहीं थी। अगर घर से ही स्टार्ट हो जाए ना बारिश, फिर दिक्कत आती है। रास्ते में तो जितनी मर्जी होती रहे। आप देख रहे हैं, पता नहीं कैमरा जस्टिस कर पा रहा है कि नहीं, धुंध है हल्की हल्की, बट बढ़िया है, मौसम अच्छा है। सुबह सुबह राइड जितनी कर लें उतना अच्छा रहता है। ठीक है दोस्तों, जब थोड़ा सा उजाला हो जाएगा ना तब मैं कैमरा ऑन करूँगा, फिर आपसे बात करता हूँ। अभी अंधेरे में तो मैं आपको क्या ही दिखाऊँ। सो गुड मॉर्निंग वंस अगेन यू ब्यूटीफुल पीपल। तो अब देखिए थोड़ा सा उजाला हो गया है, तो मैंने अब अपना कैमरा ऑन कर लिया है। थोड़ा सा आपसे बात कर लेते हैं। मैं काफ़ी आगे आ गया हूँ हमीरपुर से। तो अब जिस पॉइंट पे मैंने और कमल ने, जो चंडीगढ़ से मेरा कज़न आ रहा है बाइक पे, हमने जहाँ जिस पॉइंट पे मिलना है ना, बस वो पॉइंट अब थोड़ा ही दूर रह गया, आधा घंटे के करीब टाइम लगेगा। मौसम बहुत बढ़िया है यार, ठंडा ठंडा मौसम है, बहुत मज़ा आ रहा है राइड का। सड़कें बिल्कुल नीट एंड क्लीन, साफ़ सुथरी हैं और ट्रैफिक लेस रोड्स हैं, आप देख ही रहे होंगे। और इस रोड पे मैं इससे पहले आया था, आई थिंक लास्ट ईयर सितंबर में आया था, जब मेरी जालंधर वाली राइड थी तब मैं आया था। और इस रोड पे ना मैं एक नए रोड से पहली बार ही जाऊंगा, जो मुबारकपुर से टूवर्ड्स पठानकोट की तरफ जाएगा। उस रूट पे मैं पहली बार। आप नज़ारे देखो यार। एक्चुअली जो लोग मेरे वीडियोस पहले से देखते हैं उन लोगों को पता है, जब मैं निकलता हूँ J&K की तरफ तो मैं जाता हूँ वाया कांगड़ा होके जाता हूँ और सीधा पठानकोट निकलता हूँ। बट अब क्या है, वहाँ 4 लेन का काम चला हुआ है, तो जिसकी वजह से ना रोड की हालत थोड़ी सी ख़राब है, इसलिए मैं इस वाले रूट से आया हूँ। थोड़ा सा लंबा पड़ता है ये, 20-30 किलोमीटर, ज़्यादा लंबा नहीं पड़ता है, इसलिए मैंने ये वाला रूट लिया। और सारे राइडर्स जो हैं वो मिल भी जाएंगे। तो अभी मैंने दिनेश को फ़ोन किया था अमृतसर में, तो दिनेश अभी नहा रहा है और बस वो भी थोड़ी देर में निकल लेगा जैसे ही हम लोग पहुंचेंगे। सुबह सुबह का आप नज़ारा देखो, क्या फॉग है, क्या मौसम है भाई साहब, पूरी हिल स्टेशन वाली फील आ रही है। और जबकि है इसका अपोजिट बिल्कुल, हम लोग डाउनवर्ड जा रहे हैं, पंजाब की तरफ जा रहे हैं और अभी हिमाचल में ही है।
कितनी ज़्यादा फॉग है, देखो आप, ऐसा लग रहा है कितना अंधेरा है। सो हे गाइस, मैं पहुंच गया हूँ ठीक 6:45 बजे यहाँ अम्ब में। तो अभी रुका हुआ हूँ मैं यहाँ अम्ब चौक पे। ये जो आप रास्ता देख रहे हैं ना, ये आया है हमीरपुर से, और ये जो सीधा जा रहा है ये जा रहा है मुबारकपुर और पठानकोट के लिए। तो अब मैं वेट कर रहा हूँ, जो मेरा कज़न है चंडीगढ़ से आने वाला है उसकी वेट कर रहा हूँ। देखते हैं कितनी देर में वो आता है। 7 बजने में 5 मिनट है और भाई पहुँच गया है। ये है कमल, फुल ऑन मस्ती होगी अब। तो गाइज अब हम लोग निकलते हैं यहाँ से क्योंकि मौसम भी ख़राब हो रहा है। जो कमल की बाइक है ये है वी स्ट्रॉम, आगे जो दिनेश की बाइक है वो भी वी स्ट्रॉम है, बस कलर में भी फ़र्क हो सकता है। तो देखिए बहुत ही डैशिंग बाइक है। निकल रहे हैं अब हम लोग अम्ब से। तो हमने जीपीएस लगा लिया है। एक्चुअली अब मुबारकपुर से आगे का जो रोड है ना, जहाँ से हम लोगों ने जाना है पठानकोट की तरफ, वो मैं फ़र्स्ट टाइम जा रहा हूँ, इसलिए जीपीएस लगा लिया है। और अब निकलते हैं सीधे। वी स्ट्रॉम अच्छी लग रही है बाइक। टायर, पिछले वाला टायर इसका काफ़ी मोटा है। अभी हम लोग यहाँ से जाएंगे मुबारकपुर से तलवाड़ा, तलवाड़ा से मुकेरियाँ, और मुकेरियाँ से जाएंगे हम लोग पठानकोट। तो 100 किलोमीटर्स है। हल्की हल्की बारिश हो रही थी यहाँ इस साइड, तो मौसम अभी ख़राब ही है। अभी जितना हम लोग कवर कर सकते हैं कर लेंगे यार। चाय पीने का प्रोग्राम भी हम लोगों ने यहाँ कैंसिल इसीलिए किया, तो कहीं अगर बारिश लगेगी तो वहाँ भी रुकना ही पड़ेगा, तो वहाँ भी लेंगे चाय। दोस्तों फाइनली हम लोग 10 बजे पहुँच गए पठानकोट यहाँ पे। तो ओल्ड खालसा ढाबा है, यहाँ वेट कर रहे हैं दिनेश की। तो दिनेश को भी कॉल किया था, वो अभी पहुँचा है गुरदासपुर। तो तकरीबन अभी उसको यहाँ तक पहुँचने में 20 मिनट लगेंगे। तो तब तक हम लोग ब्रेकफास्ट करेंगे यहाँ, है ना। तो तंदूरी परांठे हैं, तो देखते हैं आलू प्याज या जो भी होगा वो खाएंगे। कैसी रही अब तक की राइड? फैंटास्टिक, फैबुलस, है ना। थकान तो अभी कुछ भी नहीं हो रही। अभी तो लग रहा है कि घर से निकले ही हैं। हाँ सही में। और सबसे बड़ी बात थी ना, एक तो वेदर बहुत बढ़िया रहा, कहीं कहीं हल्की फुल्की बारिश, धूप तो कहीं मिली ही नहीं। तो अभी भी देखो गाइस आप, अभी हल्की हल्की बारिश हो रही है। तो मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। ये जो है ना, ये चौक, यहाँ से ये अमृतसर वाला रोड है और हम लोग आए हैं वहाँ से। तो बस अब हम लोग जाएंगे इस तरफ को, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मेरे पीछे जो आप देख रहे हैं ये जम्मू वाला रोड है। सो गाइस दिनेश आ गए हैं। कितने बजे पहुंचे हैं? देखो 10:30 बजे पहुंचे हैं। तो आधा घंटा इन्होंने वेट करवाई, मैंने लेट करवा दिया जी इनको। कोई दिक्कत नहीं। तो ये दिनेश की बाइक भी वी स्ट्रॉम है, सुजुकी की 250। तो 2 बाइक्स हो गई हैं, एक कमल की और एक ये। तो दोनों वी स्ट्रॉम है 250, एक ब्लैक कलर में एक ऑरेंज कलर में। और लद्दाख राइड में पूरा स्ट्रॉम डाल देंगे बिल्कुल, अब तो धमाल होने वाला है। और मौसम भी बढ़िया हो गया। मौसम बढ़िया है, मौसम बढ़िया है, बारिश नहीं होनी चाहिए। हाँ बारिश से चला रहेगा थोड़ा थोड़ा। मौसम बढ़िया है। चलें अंदर, करें ब्रेकफास्ट। निकल रहे हैं अब हम लोग पठानकोट से। यार बहुत टाइम हो गया, देखो 11:15 हो गए अभी हमें पठानकोट में ही। और अभी तो भाई बनिहाल बहुत ज़्यादा दूर है, और ऊपर से अमरनाथ यात्रा का ट्रैफिक भी मिलने वाला है ना, तो उसकी वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम है, कट ऑफ टाइम ना हो। और क्योंकि मैंने 1-2 वीडियोस देखे थे, तो वहाँ बता रहे थे कि शाम को 4 बजे के बाद वो एंट्री नहीं करने देते बनिहाल से आगे, वापस भेज देते हैं। तो चलो देखते हैं कैसा रहता है। तो बस अब यहाँ से थोड़ा दूर है लखनपुर बैरियर। तो हमारी जो अपने स्टेट की सिम्स है ना, वो सिम्स तो बंद हो जाएंगी लखनपुर बैरियर के बाद, क्योंकि जम्मू लग जाता है। और अब जो हम लोगों ने पोस्टपेड सिम ली है वही चलेंगी बस। तो मेरे पास तो JNK की प्री पोन सिम है, तो वो प्रीपेड भी चलती है और पोस्टपेड भी चलती है, दोनों तरह से चलती है, सिर्फ वहीं मिलती है JNK में। तो अब हम लोग इस बार भी 3 राइडर हैं। तो 2021 में हम फर्स्ट टाइम गए थे जब लद्दाख बाइक्स पे, तब भी हम 3 राइडर थे और तीनों अननोन थे, और पठानकोट में ही आगे मिले थे। तो आज भी कुछ कुछ वैसे ही हो रहा है। तो ये आ गया टोल प्लाज़ा JNK का, और अब हम लोग ऑफिशियली एंटर कर रहे हैं JNK स्टेट में। तो ये अब हमारी सेकंड स्टेट है। पहली स्टेट हमारी पंजाब थी, हिमाचल से पंजाब में एंटर किए, पंजाब से अब हम JNK में एंटर कर रहे हैं, और ये लखनपुर है। यहाँ से लेंगे, यहाँ से। तो भाई 12 बजने वाले हैं और अभी हम लोग
यहाँ लखनपुर पे ही है, दिनेश की सिम एक्टिवेट करवा रहे हैं जियो की, तो अभी तक हुई नहीं एक्टिवेट, और उसके बाद जब एक्टिवेट होगी तब हम चलेंगे। तो 12 हमें यहीं बच गए हैं, और अभी तकरीबन हमारी यहाँ से 350 किलोमीटर्स की जर्नी श्रीनगर तक की है, जिसमें अब सबसे ज़्यादा टाइम लगने वाला है। अभी तक की तो जो जर्नी थी ना हमारी, आर्मी के तरफ जा रहे हैं और इनका शोर हो रहा है, तो अभी तक की जो हमारी जर्नी थी वो तो बड़ी इजी गोइंग जर्नी थी। अब इसके बाद जो टफ़ जर्नी होगी, ट्रैफिक भी अब होगा, स्लश भी मिलेगा रास्ते में, व्यूज़ भी मिलेंगे, सब कुछ मिलेगा, तो अब इंजॉय करेंगे रास्ते में। तो अभी तो फ़िलहाल हम गर्मी को इंजॉय कर रहे हैं। लखनपुर से निकलते निकलते यार 12-20 हो गए, और दुख की बात तो ये है ना कि यार सिम नहीं एक्टिवेट हुई, रिजेक्ट हो गई। 1 घंटा हम लोगों ने वेट किया, 1 घंटा 20 मिनट, उसके बाद बोलता है जी सिम रिजेक्ट होगी, और हम लोग बहुत ज़्यादा लेट हो गए यार। 12:30 तो हमें यहीं लगे होने, और अभी श्रीनगर बहुत दूर है, और 4 बजे के बाद शायद बंद भी कर देते हैं, तो पता नहीं, अब देखते हैं। अब तो खींचनी पड़ेगी, ज़्यादा रुकेंगे नहीं हम कहीं रास्ते में। तो उधमपुर अभी 145 किलोमीटर है, इस टाइम तक तो हम उधमपुर पहुंच चुके होते, और श्रीनगर है 380 किलोमीटर्स। तो अब खींचते हैं, फिर मैं आपसे आगे करता हूँ बात। चार बजने वाले हैं, और हम लोग अभी उधमपुर से जस्ट थोड़ा सा पहले हैं, और यहाँ ना बहुत खूबसूरत नज़ारा हमें दिखा, तो हम लोग रुक गए। एक्चुअली क्या था, इससे पहले कहीं भी कोई व्यू नहीं था, इसलिए हम लोग रुके नहीं। और अभी आप यहाँ से नज़ारा मैं आपको दिखाऊंगा, बहुत खूबसूरत नज़ारा है। और इस साइड का व्यू दिखा देता हूँ मैं आपको। ऊपर देखो आसमान में कितने बादल हैं, और बारिश आने वाली है, तो यहाँ का खूबसूरत नज़ारा। थोड़ा हमारे बाइक्स को भी यहाँ रेस्ट हो जाएगा, सब चिल मार रहे हैं यहाँ, फ़ोटोज़ वगैरह ले रहे हैं। और अभी हमें पता नहीं है हम बनिहाल तक भी पहुंच पाएंगे कि नहीं, क्योंकि आगे मौसम ख़राब है। तो जो भी अपडेट होगा वो हम आपको देंगे। अगर ऐसा कहीं लगा कि बारिश ज़्यादा है, रास्ते ख़राब हैं, तो हम लोग जहां भी हमें होटल मिलेगा, होम स्टे मिलेगा, हम लोग वहां रह लेंगे। तो दोस्तों अब आप यहाँ का नज़ारा एंजॉय करो। हिमोटो एक्सप्लोरर, हाँ जी हाँ जी, आ नहीं रही है, नहीं आ रहा है। थोड़ा सा आप इस साइड आओ, आप निकाल दो, मैं निकाल देता हूँ। आ जाओ। ये भी क्या यार, ले लद्दाख, हम लोग लद्दाख जा रहे हैं, सब आ जाओ, इस साइड आ जाओ। लद्दाख जा रहे क्या आ रहे? नहीं जा रहे हैं अभी, हम भी लद्दाख, हम हिमाचल से। पट्टी से आए, हिमाचल की। क्या हाल है जी? और हम महाराष्ट्र से। आपका महाराष्ट्र भी मैं काफ़ी घूमा हूँ, नासिक से, हाँ, त्र्यंबकेश्वर वगैरह सारा, भीमा शंकर, पुणे सब घूमा है। तो हम लोग फाइनली पहुंच गए हैं चेनानी टनल पे। तो चेनानी टनल हमारे घर से पड़ी है 396 किलोमीटर्स पड़ी है हमें। तो अरे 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 अरे, बाइक के लिए किधर से है भैया? बाइक के लिए भी तो यहीं से होगा। ये है वो, देखिए सामने चेनानी टनल है, तो ये भी आई थिंक 10 किलोमीटर्स के करीब ही है। तो इसको क्रॉस करने के बाद हम लोग देखेंगे कहीं होटल मिलता है। तो रामबन अभी यहाँ से 28 किलोमीटर्स है, और मेरे एक्शन कैमरे की बैटरी भी यार डाउन हो रही है। बहुत ही खूबसूरत टनल है दोस्तों, वाह यार, देखो क्या लाइट्स है यार, क्या नज़ारा है, ब्यूटीफुल यार। सो गाइज ये है, देखिए हमारा रूम ना, बढ़िया खुला रूम है, नीट एंड क्लीन। और यहाँ एक गद्दा यहाँ लग जाएगा, और सामान देख लो आप भाई साहब। यहाँ से आपको मैं बाहर का नज़ारा भी दिखा देता हूँ। ये मैंने कपड़े धो दिए हैं नहा के, और ये देखिए ये ले रोड है, हाईवे, और यहाँ से आप नज़ारा देखिए। होटल पैराडाइज है, अभी नया ही बना है होटल। और यहाँ नीचे देख रहे हैं आप, ये हमारी बाइक्स लगी हुई हैं, देखो तीनों बाइक्स यहाँ हैं। और मैंने सैडल बैग्स अभी उतारे नहीं हैं, ऐसे ही रख दिए हैं। और ये है बालकनी। तो बाकी सुबह ही दिखाऊंगा मैं आपको, अभी रात को तो कुछ दिख नहीं रहा है यहाँ से।
तो दोस्तों फाइनली हम लोग पहुंच गए हैं यहाँ पर बनिहाल में, और तकरीबन हम लोग यहाँ 8-8:15 बजे पहुंच गए थे। और जो हमारी राइड रही हमीरपुर से लेके यहाँ तक की मेरी जो राइड रही वो रही 453 किलोमीटर्स की। तो बहुत मज़ा आया, और ज़्यादा मैं आपको कुछ दिखा नहीं पाया क्योंकि दिखाने के लिए कुछ था नहीं, और आज जर्नी ज़्यादा थी। तो यहाँ पर हम लोगों ने होटल पैराडाइज है वहाँ ले लिया रूम, बढ़िया रूम ले लिया लास्ट में है ना, बनिहाल में लेह रोड पे जाके हमें बढ़िया, आप देख रहे हैं रूम, अच्छा रूम है। सामान हमारा देखो भाई बिखरा पड़ा है, और नहा लिया हूँ मैं, फ्रेश हो गया। तो भी बिखरे पड़े हैं। सही बात है। बाकी जर्नी बढ़िया रही है ना, कैसी रही है आपने बहुत बढ़िया। वीडियो सुनाओ। जर्नी बढ़िया रही है, और उसमें ये वाकई मौसम ने बड़ा साथ दिया। हाँ। और बारिश हल्की हल्की लगी है बीच बीच में, हाँ। लेकिन वो हमारे बेनिफिट के लिए थी। बिल्कुल, मतलब हम उससे- लोग हाँ। पीछे थे और बारिश आगे आगे होती रही। नहीं, मैं अमृतसर से आया हूँ, तो जितनी गर्मी अमृतसर में थी ना, हाँ। वो सब खत्म और हो गया। मतलब दूसरी चीज ये कि एक ग्रुप राइड जो होती है ना, उसमें कोऑर्डिनेशन जो है वो बहुत जरूरी होता है। तो कोऑर्डिनेशन हम तीनों का बहुत बढ़िया बढ़िया रहा, रहा, बहुत बिल्कुल अच्छे से सही हम लोगों ने सही है। एक दूसरे को कोऑर्डिनेट किया। और और आगे सबसे लंबी राइड ये कमल भाई ने किया है। कमल तेरी कितनी रही? 603 किलोमीटर की राइड जो रही वो कमल की रही, 420 की मेरी रही है, और 453 मेरी रही। तो कुल मिला के बड़ा मजा आया। और दोस्तों जो लोग ये मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सबसे पहले तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना, क्योंकि जो अब इसके बाद के जो वीडियोस आने वाले हैं ना भाई, कसम से वो धमाल होने वाली है। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर, गुड बाय, शुभ रात्रि, शब बखैर।